इलामा इकबाल साहब कर बुलंद इतना किना ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ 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 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਪਾਗਲ ਹੈਗੀ ਵਾ ਮੈਂ ਐਡੀ ਵੀ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ ਵਾ ਮੈਂ ਹੈਗੀ ਵਾ ਲੇਕਿਨ ਐਡੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿਹਦਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਅੱਛੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਇਮਦਾਦ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਤੇ ਆਪਕੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਆਪਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਐਸੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਆਪਨੇ ਬਤਾਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਹਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਲਾਹੌਰ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ 9 ਨਵੰਬਰ ਕੋ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਜੋ ਹੈ वफ़ात पा गया था। मंजिल से आगे बढ़ कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समुंदर तलाश कर। बस इसका मतलब क्या है? इसकी अब तशरीह आप खुद ही करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद उसामा। आप देख रहे हैं बागी टीवी। 9 नवंबर 1877 को शायर मशरक इलामा मोहम्मद इकबाल सियालकोट के शहर में पैदा हुए। हम भी आवाम से जानेंगे कि जिन्होंने मुल्क पाकिस्तान बनने का ख्वाब देखा, क्या आवाम उनको जानती है, और जानती है तो क्या जानती है उनके बारे में। आइए चलते हैं हम आवाम के पास। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे पता है 9 नवंबर को क्या हुआ था। पहले कुछ और गल की, कोई और सवाल पूछ लिया। चलो 9 नवंबर से ही दस दियो की हो। ਤਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ 9 ਨੰਬਰ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਕਦੇ ਸਕੂਲ ਗਈ ਹੈ? ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਭਲਾ? ਜੰਗ ਲੱਗੀ ਸੀ? ਨਹੀਂ, ਝੂਠ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੱਸੋ। ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਨਾ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਹੈਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੀ ਇੱਕ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸੀ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੀ? ਹਾਂ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਚ ਕੌਣ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸੀ? ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸੀ ਸਿਆਲਕੋਟ ਆਈ ਸੀ ਉਹ। ਪਤਾ ਕੌਣ ਨੇ ਇਕਬਾਲ? ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਲੀਡਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ? ਨਹੀਂ ਫਰਾਈਜ਼ ਫੇਰ ਵੀ ਖਾਣੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਖਾਣੀ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਖਾਂਦੇ ਨਾ। ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਐਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਹੋਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝੀ ਸੀ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਿੱਤਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਦਿੱਤੇ। ਫੇਰ ਵੀ ਆਣਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਆਣਾ ਸੀ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਮਰ ਜਾਂਦੇ। ਫੇਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਤੇ ਆ ਹੀ ਜਾਂਦੇ। ਉਹ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਆਉਂਦੇ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਚੋਂ ਆ ਜਾਂਦੇ। ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੇਰਾ ਸਿਲਸਿਲਾ। ਨਹੀਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਇਕਬਾਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ? ਯਾਰ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਬੰਦਾ ਸੀ। ਹੈ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੇ ਪੱਲਿਓਂ ਨਾ ਪਾਈ ਜਾਵੀਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਕਿਹਦਾ ਬੰਦਾ ਸੀ? ਅੱਛੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮਦਦ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਿੰਨੀ ਇਮਦਾਦ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਦੱਸੋ ਨਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ? ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਮਦਦ ਲਵਾਂ। ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਗੱਲ ਸਪਨਾ ਦੇਖਿਆ ਸੀ, ਖਾਬ ਦੇਖਿਆ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸੀ 9 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ੇਰੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਇੰਝ ਸੋਚਦੇ ਸੀ, ਇੰਝ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ। ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ? ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਹੋਰ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੋ ਗਏ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾਇਆ ਸੀ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਗਾ ਸਕਦਾ। ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਜਗਾ ਦਿੱਤਾ, ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਉਹ ਟੈਲੈਂਟ ਸੀ, ਫਾਊਂਡਰ ਸੀ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਗਾਇਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਗਾਇਆ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ। ਤੁਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਭਾਵੇਂ ਆਪ ਸੋ ਜਾਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ। ਉਹ ਵਾਕਈ ਸੋ, ਮੈਂ ਆ ਸਵਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਹਾਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਦੀ। ਇਕਬਾਲ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਹੁਣ। ਫਿਲਹਾਲ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਆ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਦੇਖੇ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਬੁਲੰਦ ਇਤਨਾ ਕਿੰਨਾ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਖੁਦ ਹੀ ਕੋ ਕਰ ਬੁਲੰਦ ਆਪਣਾ ਕੇ ਹੈ ਹਰ ਤਕਦੀਰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਥੋੜਾ ਜਿੰਨਾ। ਚਲੋ ਸੁਣਾਤਾ ਨਾ ਮਦਦਾ, ਤੂੰ ਸੁਣਾਤਾ। ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਏ 9 ਨਵੰਬਰ ਕੋ ਕੀ ਹੋਇਆ ਥਾ? ਕੀ ਹੋਇਆ ਥਾ? ਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਥੇ। ਆਪਕੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਤਾ? ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ, ਆਪਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਐਸੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਆਪਨੇ ਬਤਾਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਬਾਰੇ ਮੈਂ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ। ਅੱਛਾ, ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਆਪ ਕੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ? ਉਹ ਫਾਊਂਡਰ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਹਮਾਰੇ ਏਸ਼ੀਆ ਕੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਈਵਨ ਕਿ ਉਨਕੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਪੇ ਰਿਸਰਚ ਕੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਵੀ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਹਮ। ਔਰ ਲੈਜੈਂਡ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਲਈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਹਿਸਟਰੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਕੰਮ ਕੀਆ ਥਾ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਕੰਮ ਕੀਆ ਥਾ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਸਬਸੇ ਪਹਿਲੀ ਬਾਤ ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੇਂ, ਜਬ ਆਪਕਾ ਸਰ ਸੈਯਦ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਕੇ ਬਾਅਦ
जो इलामा इकबाल का रोल था वो ये था कि नौजवानों में तालीम का शऊर देना, इनको एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना, तो यही सबसे बड़ी उनकी मेहनत थी जिससे उन्होंने कायदे मोहम्मद अली जिन्ना से रबते कायम किए, उनको यहाँ पे लाने के लिए रजामंद हुए कि यहाँ पे आप आएँ। मैंने इस तरह से एक ख्वाब देखा है, आप इसको ख्वाब क्या देखा था कि एक मुसलमानों का अलहदा से मुल्क बने, दो कौमी नज़रिया जिसे हम कहते हैं, दो कौमी नज़रिया बहुत से लोगों ने मिल के देखा, लेकिन जो जिसको ज़्यादा प्रेफर करता है उसका नाम ले लेता है। अच्छा, मुझे इकबाल का कोई शेर सुनाएं आप। इकबाल का वो एक शेर है बड़ा मशहूर, नहीं अस्तग़फ़िरुल्लाह, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। अच्छा, आपको नरगिस वाला शेर कौन सा याद है? मुझे कोई याद नहीं है, वो एंड पे एक हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती रही। इसमें क्यों रोती रही पता नहीं जी मैंने, लेकिन इतना बाल को पढ़ा है सिर्फ स्कूल टाइम में, उसके अलावा कुछ नहीं। उन्होंने आपके लिए मुल्क बनाने का ख्वाब देखा और आपने सिर्फ उनको पढ़ा स्कूल टाइम के लिए? स्कूल टाइम के लिए पढ़ा, उसके बाद क्यों नहीं पढ़ा? उसके बाद फील्ड और थी, बिजनेस फील्ड थी उसमें इनका। इकबाल एक हमारे लेजेंड हैं, एक हमारे लिए उन्होंने मुल्क का ख्वाब देखा, हम अपने बुजुर्गों को अपने बड़ों को कैसे भूल सकते हैं? वो तो ठीक है, लेकिन शौक की भी बात होती है ना, मेरा शौक एक अलग चीज़ है, जिन्होंने हमारे लिए मुल्क बनाया, हमें उनका शौक हो ना हो हमें अपने मोहसिन को तो याद रखना चाहिए। हाँ, वो तो याद है, देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि वो 9 नवंबर को क्या हुआ था। आपने कहा कि स्कूल की हद तक, और इसके अलावा काफ़ी लोगों को ये नहीं पता वो लॉयर भी थे। सबको पता है? नहीं, इनको नहीं, किसी को भी नहीं। आपको पता है? इनको नहीं बताइएगा। नहीं, बेसिक एजुकेशन सबको पता है वो क्या। हाँ, वो कह रहे सबको पता है। नहीं, लेकिन ये मुझे पता है कि वो लॉयर भी थे। 9 नवंबर को क्या हुआ था पता नहीं, इकबाल डे है जो पहले क्यों कहा पता नहीं? नहीं नहीं, वो जस्ट किडिंग, इकबाल डे है। तो इलामा इकबाल ने क्या किया था? इलामा इकबाल ने ख्वाब देखा था जी पाकिस्तान बनाने का, विजन जिसे कहते हैं आप, और उसको कायदे आज़म ने पूरा किया था। इलामा इकबाल की क्या काविशें हैं पाकिस्तान के लिए? इलामा इकबाल की कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं है मुझे। इलामा इकबाल कहाँ पैदा हुए? इलामा इकबाल लाहौर में पैदा हुआ, नहीं सॉरी सियालकोट। हर चीज़ में मजाक कर रहे हैं कि भूल रहे हैं? मैं एक्चुअली बोल रहा हूँ थोड़ा। आपने पहले कहा था जस्ट किडिंग। नहीं नहीं नहीं, वो तो जस्ट किडिंग था, बट ये मैं बाकी बोल गया था। इकबाल का कोई शेर सुना दें। ना, मैंने उन्होंने आपके लिए मुल्क बना दिया, लेकिन मुझे याद आपको उनका एक शेर नहीं याद, कोई वाक्या सुनाए उनका? कोई भी नहीं पता सॉरी, कुछ भी नहीं याद। नहीं यार, ये इकबाल के शहीन मुझे लगता है कवे बन चुके हैं। 9 नवंबर को अलामा इकबाल जो है वफात पा गया था। वफात पा गया था? नहीं, वो मर्सी, वो उसका पैदाइश है। पैदाइश हुई थी? पैदाइश हुई। पक्की बात है? पक्की बात है। अच्छा, इकबाल ने क्या क्या काम किए पाकिस्तान के लिए? इकबाल ने तो पाकिस्तान के लिए कोई काम नहीं किया है। कोई भी काम नहीं किया? कोई नहीं किया। ये जो कहते हैं अलामा इकबाल ने जो है ख्वाब में देखा, ये जो है गलत है। गलत है, सही क्या है? सही, आप पाकिस्तानियों से पूछे, हम बलूचिस्तानियों से क्या पूछते हैं? बलूचिस्तान भी तो पाकिस्तान का हिस्सा है ना। नहीं, वो पाकिस्तान ने गासिब किया, उसको ज़बरदस्ती कब्जा किया, मुझे तो आता है, बाकी आप पाकिस्तानियों से पूछे, उन्हें 9 नवंबर का पता ही नहीं। बलूचिस्तान का बनने का ख्वाब किसने देखा था जी? बलूचिस्तान बनने का ख्वाब किसने देखा था? बलूचिस्तान तो बना हुआ पहले से था, बलूचिस्तान पहले से ही बना था, बलूचिस्तान उसका नाम था। जब स्टेट बना वो तो आज़ाद था, पाकिस्तान से पहले आज़ाद था वो रियासत। पाकिस्तान ने उस पर कब्जा कर लिया बलूचिस्तान पे? पाकिस्तान ने बलूचिस्तान 11 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ, फिर ये जो है बीच में ऐसे ही रह गया। ये जो है 6 अक्टूबर 1958 को जो है अयूब खान ने उस पर जो है ज़बरदस्ती कब्जा किया। उससे पहले कब्जा नहीं था? पहले कब्जा नहीं। उससे बलूचिस्तान क्या था? हिंदुस्तान था? नहीं, हिंदुस्तान नहीं था। फिर क्या था? आप जो है अगर तारीख पढ़े, बलूचिस्तान एक अलहदा रियासत था, रियासत बलूचिस्तान अलहदा था और स्टेट बलूचिस्तान अलहदा था। इकबाल डे जी, आई गेस वो कह रही मामा बाबा की शादी हुई थी। नहीं, उसकी वाकई हुई थी, इसीलिए वो कह रही है ना। हाँ, उनकी यानी फर्जी है। अच्छा, इलामा इकबाल ने क्या किया था? ख्वाब देखा था पाकिस्तान का, और अच्छा देखा था, लेकिन अब खराब हो गया। अच्छा, उन्होंने जिन शहीनों के लिए ख्वाब देखा था वो शहीन आज कवे तो नहीं बन गए? बन गए हैं सभी, बिल्कुल बन गए हैं। पाकिस्तान का तो बुरा हाल कर दिया इन्होंने, बस अब आगे अल्लाह मालिक है। ये शहीन है, मेरे नौजवान को जगाया था, अब वो सो गए हैं नौजवान, अब उनको कौन जगाएगा? शहीनों वाला काम आजकल तो क्रिकेट में हो रहा है। हाँ। बाकी हुकूमत में तो सब कुछ गड़बड़ है। बाकी हुकूमत में और नौजवान कह रहे हैं हमारे मामा पापा की शादी हुई थी, उनको ये नहीं याद इकबाल पैदा हुए थे। अगर इकबाल ना होते, इकबाल ना होते तो पाकिस्तान ना होता, पाकिस्तान ना होता हम भी ना होते। बिल्कुल, क्या
क्या हुआ था, तो जनरली मैंने बता दिया ये भी हुआ था, वो तो बहुत कुछ हुआ था। उससे पहले क्या हुआ था? इकबाल ना होते तो कुछ भी ना होता। कुछ भी ना होता। इकबाल का कोई शेर सुना दे। इकबाल के शहीन इस वक्त गूगल करने लगे हैं इकबाल के। मंजिल से आगे बढ़ कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समुंदर तलाश कर। बस इसका मतलब क्या है? इसकी अब तशरीह आप खुद ही करें। ये शहीन देखे सिर्फ स्कूल में कोई एक टॉपिक मिला तो इन्होंने इकबाल का शेर याद कर लिया, अदरवाइज इनको तशरीह तुशरी कुछ नहीं आती। बताएं फिर क्या तशरीह है? अगर आपको मंजिल मिल जाए दरिया की तो समुंदर तलाश करें। अच्छा, दरिया की मंजिल मिल जाए तो समुंदर तलाश करें। दरिया की मंजिल ना मिले तो नदी में ना जाएं। ना जाएं। मतलब है कि कराची पहुंच जाएंगे। पहुंचा दें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। तो नाज़रीन, आपने जाना कि हमारी आवाम, हमारी यूथ जो है वो इकबाल के बारे में क्या जानती है। आप इकबाल के बारे में क्या जानते हैं, अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कीजिए। इसी के साथ अपने एंकर पर्सन मोहम्मद उसामा को इजाज़त दीजिए। बागी टीवी देखते रहिए।